मैंने जॉब कॉन्ट्रैक्ट वाला जिसको भी मैंने बैठाया जो भी है वो आज के बाद जो है गलती ऐसा नहीं करेगा। वो अपना गलती एक्सेप्ट किया, गलती हुआ हम लोग से, और जिसका लगा हुआ है उसका हाजिरी बनेगा। लेकिन बशर्ते अगर कोई ड्यूटी नहीं किया होगा, मान ले कोई दारू पी के सोया होगा तो उसका भी गलती है ना। ड्यूटी ओवर में कहने का उसका चेहरा देखा होगा। अभी कंपनी बोला है कि हम अपना HOD को बुला के सबको बोल देंगे कि है उसका हाजिरी बना दिया जाएगा। और ये भी बोला कि आज के बाद जो ऐसा हम लोग गलती नहीं करेंगे। और लेकिन उसको हम लोग यूनियन की तरफ से ये भी चेतावनी दे दिए हैं कि दोबारा अगर ऐसा हुआ तो इसका अंजाम भी आप जो है भुगतने के लिए तैयार रहिएगा। कारण क्या है कि देखिए आज ठीक है, वो बोल रहा है कि हम जॉब कॉन्ट्रैक्ट वाले लोग को या किए। जॉब कॉन्ट्रैक्ट क्या है? वो भी ठेका मजदूर है। ये नाम मतलब जॉब कॉन्ट्रैक्ट, नोटशीट, वो फलाना, ये ठिकाना है नहीं। कभी भी हम आप लोग से भी हम एक चीज़ हमेशा निवेदन करेंगे, ये जो है हमारे सेल कंपनी का हमेशा याद है कि वो जो है आपसी में तोड़े। ये कौन है जॉब कॉन्ट्रैक्ट, ये कौन है नोटशीट, ये कौन है सप्लाई। ऐसा नहीं, हम लोग सब ठेका श्रमिक है। हमेशा याद रखिए, कोई भी जो आप लोग बोलते हैं ना, अरे वो तो नोटशीट वाला है, आपसी में आप लोग अगर तोड़फोड़ होइएगा तो ये जो कल जैसे किया, अभी मान लीजिएगा 21 या 22 तारीख को फिर कोई अगर मैंने बंद करता है। लेकिन हम लोग से भी नहीं है कि किसी भी वर्कर का हाजिरी करता है, किसी का ऊपर भी आफत आता है तो सब वर्कर चाहे वो किसी यूनियन में रहे, हमको कोई आपत्ति नहीं है। हम लोग गुआ गांव एकजुट है और वर्कर सब हम लोग एकजुट रहेंगे। राजनीतिक अलग जगह होता है, यूनियनगिरी अलग होता है। सबको अपना अपना यूनियन चलाना है, सबको अपना अपना काम करने देना है। लेकिन जब भी किसी ठेका मजदूर का ऊपर आफत आता है, चाहे अस्थायी वर्कर का ऊपर आफत आता है, सब गुआ गांव अगल बगल गांव का सबको एकजुट होना पड़ेगा। काहे कि सेल कंपनी हमेशा लड़ाया है। अभी देखिए उसको लड़ा दिया, उसको लड़ाएगा, वो पूरा मजा ले रहा है। इसी लगे हम लोग को सेल का अगेंस्ट में जो भी आंदोलन करता है उसको हम लोग को सपोर्ट करना चाहिए। और हम उम्मीद करते हैं कि सेल कंपनी आज के बाद ऐसा गलती अगर नहीं करे, अगर गलती करता भी है तो ये तो अभी हम लोग हल्का अभी मेरा कास्टिंग है, उसके बाद क्या होगा वो ईश्वर जानता है। क्योंकि हमेशा याद रखिएगा, एकता ही सबसे बड़ा ताकत होता है। आज एक रहिएगा तब आपका ऊपर कोई भी बाल बाका नहीं कर सकता, नहीं तो क्या होगा आपको तोड़ेगा। वो बोल रहा है अभी जैसे बात हो, बोला हम तो जॉब कॉन्ट्रैक्ट वाला को ना बोला था। जॉब कॉन्ट्रैक्ट माने ठेका मजदूर वो क्या नहीं है क्या? कल तुम नोटशीट वाला को ना बोला था बोलोगे, फिर कल बोलोगे यार तो सप्लाई को भी हटा। आप ठेका मजदूर, इसी लगे हम लोग का ये आप लोग एकजुट हो गए इतना कम समय में, और ये आपका जीत हुआ। इससे साफ जाहिर होता है कि गुआ का मजदूर एक है। और जब तक आप लोग एक रहिएगा कोई भी आपका बाल बाका नहीं करेगा। बस इतना ही बोलते हैं। आप लोग आए, इसका लिए कोटि कोटि धन्यवाद। इसी तरह जो है आप लोग एकजुट होना पड़ेगा। और अगर किसी का हाजिर करता भी होगा, हो सकता है तो अभी हम लोग को बोल दिया कि नहीं होगा, तो हम लोग को खबर करेगा, ताकि शाम को हम बोलें कि अगर ऐसा हुआ तो फिर जो है बोला कि ऐसा नहीं होगा, सबका भला होगा। और आज के बाद एहसास किया है कि मेरा मजबूरी था ऐसा कर देंगे। हम लोग भी जानते हैं क्या क्या कंपनी कि अगर ऐसा करेंगे तो सारा वर्कर का माहौल गर्म हो जाएगा और ये लोग आपसी में जो है गांव का साथ ये लोग भिड़ंत हो। लेकिन हम लोग का कोई भी वर्कर से हम लोग निवेदन करेंगे, उन लोग का भी अपना लड़ाई अच्छा है, कोई खराब नहीं है। वो लोग भी अपना मांग रहा है। हम लोग को सबको अपना देखना है, आप गाँव का अगल बगल को भी सपोर्ट करना है। लेकिन जब हमारा पेट में कोई भी लात मारेगा, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, उसका विरोध हम लोग करेंगे। और कुछ आदमी जो है ये जो बदली वाला का जो विरोध कर रहा है, हम उन लोग से भी हम लोग निवेदन करेंगे कि बदली इतना जल्दी नहीं मिला है। बदली बहुत सारा कुर्बानी देना पड़ा है, तब आज बदली वाला में सबको कहा। इसका पीछे भी कोई आदमी जो है, हम ही लोग का गुआ का आदमी जो है गाँव वाला को चढ़ा देता है। DC को बोल दिया है, कल वहाँ पर SDO को बोल दिया है कि बदली में चाचा भतीजा सबको काम देता है। तो देखिए ये काम सबके लिए भला हो रहा है ना। आज आखिर में जब किसी का मैंने बाप जब बूढ़ा हो जाता है तो उसको काम मिलता है, तो क्या खराब बात है? तुम एक अच्छा काम कर नहीं सकते हो तो मैंने अच्छा काम को तोड़ने का प्रयास नहीं करना चाहिए। हम आप लोग से निवेदन करेंगे कि ऐसा चापलूसी लोग को जो है आप लोग को चिढ़ना होगा कि कौन आपके साथ है। देखिए हम लोग का भी वर्कर जो कभी कभी जो भाग जाता है, थोड़ा धूप पे टिक के वहाँ पर जिंदाबाद बोल देगा, ऐसा नहीं। सबको एकजुट होकर सेल, हमारा दुश्मन कौन है? सेल है, कोई व्यक्ति नहीं है, कोई दूसरा यूनियन हम लोग का विरोध नहीं है। हम लोग का दुश्मन सेल है। सेल से हम लोग का लड़ाई है। और सेल जब तक मजदूर का शोषण करते रहेगा हम लोग उसका खिलाफ में लड़ते रहेंगे। इतने बोल के जय हिंद, जय भारत।
जिनका ड्यूटी है वो कृपया अपना ड्यूटी लौट जाएं, एकदम सीधा सीधी